आप स्कॉर्पियो सबको लेके चलिए और वारदात से 15 फीट की दूरी बना के रखिए। भैया जी स्कॉर्पियो से कहाँ छोटी गाड़ी लेके जा रहे हैं? ये स्प्लेंडर है, आप इसकी साइज पर बिल्कुल मत जाइए, क्योंकि जहाँ पे भी गैर कानूनी गतिविधियाँ होती हैं वहाँ पे आपको ये गाड़ी जरूर दिखेगी, जिसका मुख्य कारण है ये गाड़ी कभी नज़र में नहीं आती। जब भी चश्मदीद गवाह पकड़े गए हैं उन्होंने हमेशा ये कहा है काले रंग की कोई स्प्लेंडर थी। अब स्प्लेंडर इतनी कॉमन हो गई है, जहाँ हेरा जाए कहीं नहीं मिलेगी। इसमें 3-4 लोग बैठ के आसानी से भाग सकते हैं। रोड पे आप कहीं पे भी हल्का गाड़ी झुकाई, पैर रखा और चाहे जैसे ड्रिफ्ट मारिए। इस गाड़ी की लेगेसी रही है कि ये गाड़ी हमेशा ओजी लोग लेके चलते हैं, ओरिजिनल